अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं बिलाल, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं द बॉटम लाइन। जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैं पार्क सिटी इस्लामाबाद के ओवरसीज़ ब्लॉक में मौजूद हूँ और ये सारे जितने भी घर आपको नज़र आ रहे हैं, यहाँ से बहुत क्लियर ये वीडियो आपको नज़र आएगी। ओवरसीज़ का प्रॉपर आपको मैं वीडियो बना के शेयर करने जा रहा हूँ। और जो लोगों ने प्रायोरिटी वाली फ़ाइल्स ली हुई हैं या उनके पास हैं, उनके लिए मेरे पास एक अच्छी और गुड न्यूज़ है। तो वीडियो मेरे साथ में रहिएगा और इसमें काफ़ी चीज़ें मैं आपको क्लियर करने जा रहा हूँ। और इसके अलावा अगर आपको कंस्ट्रक्शन करवानी है, प्लॉट सेल करना है या परचेज़ करना है या किसी ब्लॉक में मूव होना चाह रहे हैं पोजीशन प्लॉट पे, तो हमारे पास अपॉर्चुनिटी है, आप रब्ता कर सकते हैं। और वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर दिया करें ताकि मेरी हौसला अफजाई हो सके। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल आपको लोकेशन की बता दूं ओवरसीज़ ब्लॉक की। तो आप देख सकते हैं कि ये बिल्कुल स्टार्ट में जो आपको गेट नज़र आ रहा है, ये ओवरसीज़ ब्लॉक और जे ब्लॉक का गेट है मेन। क्योंकि ये ओवरसीज़ ब्लॉक और जे ब्लॉक बहुत बड़े ब्लॉक हैं, इस वजह से सोसाइटी ने इसके एक सेपरेट ब्लॉक बना दिया है। और इसकी अगर लोकेशन की बात की जाए तो इसकी लोकेशन बहुत अच्छी लोकेशन है। इसका व्यू आप सामने देख सकते हैं कि पहाड़ियाँ आपको मारकियाला और मरी की पहाड़ियाँ नज़र आ रही हैं। यहाँ से आपको सारा पार्क व्यू नज़र आता है। इसी के साथ अगर कमर्शियल की बात की जाए तो सोसाइटी ने इसके साथ एक मिनी कमर्शियल डाउनटाउन के बाद आपको ओवरसीज़ का कमर्शियल भी दिया है 5 मरला। इंशाल्लाह उसके भी मैं तफसील के साथ ज़रूर वीडियो बनाऊंगा। और इस टाइम अगर कमर्शियल ओवरसीज़ ब्लॉक की बात की जाए तो सबसे बड़ी रीज़न मतलब यही है कि काफ़ी लोग हैं जो जज्बाती हुए हैं कि हमें प्लॉट नहीं मिल रहा तो सोसाइटी हमें प्लॉट दे तो कंस्ट्रक्शन करें। तो उनको मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि अगर आपको प्लॉट नहीं मिला तो आप थोड़ा सा वेट करें, टाइम दे, इंशाल्लाह सोसाइटी आपको प्लॉट देगी। जो घर आप देख सकते हैं, मैंने आपको आज से 3 महीने 4 महीने पहले बताया था कि ओवरसीज़ वो वायर ब्लॉक होगा कि जिसमें अभी रोड्स की कटिंग नहीं होगी लेकिन लोग घर बना रहे होंगे। तो ये किसी भी सोसाइटी में इस तरह नहीं होता कि आप अपनी किस्तें दे रहे हों या अपनी इंस्टॉलमेंट पे कर रहे हों और आपको सोसाइटी प्लॉट दे कि आप घर बनाएं। तो ये किसी सोसाइटी की तरफ से ऐसी अपॉर्चुनिटी नहीं है। काफ़ी सारी सोसाइटियाँ 10-10 साल से लोगों ने इंस्टॉलमेंट अपनी पे की हुई हैं, ऑल ड्यूज़ क्लियर किए हुए हैं, लेकिन अभी डेवलपमेंट जारी है। तो मैं बताता चलूँ कि ये जो जितने भी घर बनते हुए नज़र आ रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह सोसाइटी ने इनको प्लॉट दिए और अब वो कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं। और कंस्ट्रक्शन की बात है कि ये 3-4 महीने में ये स्ट्रक्चर बने हुए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे भी काफ़ी प्रोजेक्ट चले हुए हैं और बन रहे हैं। अगर आपको कंस्ट्रक्शन के रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो रब्ता कर सकते हैं। और इसी तरह अगर इसमें ओवरसीज़ ब्लॉक की बात की जाए कि जो लोग घर नहीं बनाना चाह रहे तो उनको सोसाइटी क्या करेगी। अब मैं बताता चलूँ कि ये यहाँ से आपको काफ़ी चीज़ें क्लियर होने जा रही हैं, क्योंकि ये मैं ओवरसीज़ के मिड में हूँ। यहाँ पे सामने आपके जब आप इंटर होते हैं तो आपका ओवरसीज़ ब्लॉक है। यहाँ से आपको मैं दिखा दूँ जूम करके, ये जो डबल रोड बना हुआ नज़र आ रहा है, इसके ऑपोजिट जितने भी घर हैं वो ए में आ रहे हैं, ये सारे बी में आ रहे हैं, ये सारा बी ब्लॉक है और इसमें धड़ाधड़ कंस्ट्रक्शन जारी है। अब देखते हैं कि सोसाइटी क्या अगर इसमें अगर सी में आ जाते हैं तो सी में तो अभी आप देख सकते हैं कि बिल्कुल लैंड अभी खाली पड़ी है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। ये जो आपको मट्टी बाहर पड़ी हुई नज़र आ रही है, ये सोसाइटी वाटर स्ट्रीम के साथ थोड़ी सी रोड बना रही है छोटी सी, उसकी मिट्टी बाहर निकाल के इधर फेंक रहे हैं। तो यहाँ से जब रोड बन जाएगी तो ये वहाँ पे डाल देंगे। तो ये प्लॉट बिल्कुल रेडी हैं और कंप्लीट है। ये सारा सी का एरिया है। तो इसमें आप देख सकते हैं कि यहाँ तक ये जितने भी घर हैं ये बिल्कुल कंप्लीट और धड़ाधड़ यहाँ पे कंस्ट्रक्शन जारी है। ये हमने बेसमेंट भी स्टार्ट की हुई है, ये ग्राउंड फ्लोर तक आ गई है। इंशाल्लाह 1-2 दिन तक इसका लेंटर भी डालेंगे। और इसी तरह पार्क की बात की जाए तो ये बहुत अच्छी आपके पास मेरे पास न्यूज़ है कि मैं बताता चलूँ कि ये जो गाड़ी नज़र आ रही है, इसके ऑपोजिट जो खाई सी आपको नज़र आ रही है, ये इंशाल्लाह सारी फिलिंग हो जाएगी। तो ये सारी पार्क की लैंड है। ये जिन लोगों ने कैटेगरी के प्लॉट लिए हुए हैं, पार्क फेस की कैटा लगी हुई है, तो उनको यहाँ पे भी मिल सकता है। स्टार्ट में पार्क है जो कि अभी मुझे 2 नज़र आए हैं और मैंने बताता चलूँ वहाँ पे भी स्टार्ट है। इंशाल्लाह वो स्टार्ट की भी वीडियो आपको बना के ज़रूर पार्क की शेयर करूँगा। और जिन लोगों ने कार्नर के प्लॉट लिए हुए हैं, तो इस टाइम अगर मैं बताता चलूँ कि कार्नर में बहुत सारे प्लॉट हैं पार्क सिटी ओवरसीज़ ब्लॉक में। थोड़े से रोड पे आप जाते हैं तो कार्नर प्लॉट आ जाता है। आप देखिए 1 2 3 रोड थोड़ी सी लैंड है और इसमें 3 कार्नर हैं और आगे जाके फिर कार्नर बन जाते हैं। तो बहुत सारी कैटेगरी के प्लॉट लिए हुए हैं। जिन्होंने कैटेगरी के प्लॉट लिए हुए हैं उनको कैटेगरी के मिलेंगे
और फर्स्ट मैं आपको बताता चलूँ कि जो लोग चाह रहे थे कि हमारी 2022 की फ़ाइलें हैं तो सोसाइटी उनको प्रायोरिटी तो कहा था लेकिन प्लॉट नहीं दिया, लेकिन अभी सोसाइटी की तरफ से दोबारा अनाउंसमेंट कर दी गई है कि जिनके पास 2022 में प्रायोरिटी लेटर वाली फ़ाइल्स हैं वो अपना प्लॉट लेकर कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं। जो उनके पास 2022 वाली फ़ाइल्स हैं, चाहे वो नए मेंबर है चाहे वो पुराने मेंबर है, तो वो अपना पोजीशन चार्जेस तो एक तो हमारे ज़रिए पे करके डिस्काउंट ले सकते हैं, और दूसरा आप उस पे प्लॉट लेकर कंस्ट्रक्शन करना स्टार्ट कर सकते हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं। और ये अभी 2022 वालों को मिली है, दोबारा अनाउंसमेंट हुई है, तो इंशाल्लाह इसी तरह मैं अगले जो लोग हैं जिनको वेट है कि हमें भी कब मिलेगा, तो इंशाल्लाह मैं उनके साथ भी ज़रूर कोई डिटेल जो भी मेरे पास आती है मैं ज़रूर शेयर करना चाह रहा हूँ। और मैं बताता चलूँ तो ये देख सकते हैं कि मतलब मेरी बात जो है मैंने आपको 100% क्लियर कर दी है कि ये देख सकते हैं कि अभी रोड नहीं बनी, वो रोड नहीं बनी, कोई रोड नहीं बनी। इसी तरह पीछे आप देख सकते हैं कि ये अभी बिल्कुल लैंड लेवल पे है लेकिन रोड नहीं बनी। अल्हम्दुलिल्लाह कंस्ट्रक्शन धड़ाधड़ जारी है इस टाइम, क्योंकि पाक भी जानता है और लीम खान की तरफ से ये बड़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी दी गई है, और वो खुद इसको देख रहे हैं कि उनकी तरफ से यही कहा जा रहा है कि इसको जल्द से जल्द डिलीवर करें ताकि जो हमारे क्लाइंट्स हैं उनको हम वेट ना करवाएं और पोजीशन दें। तो ये बड़ी अच्छी ऑफ़र है। आप देख सकते हैं ये अब ये वाटर पाइप सेवरेज पाइप वगैरह जैसे जैसे क्लियर होती जाएगी लैंड, इंशाल्लाह ये डलती जाएगी। अब पीछे आपको नहीं नज़र आ रहे इस तरह के, तो इंशाल्लाह मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में जब बनाऊंगा तो मैं उम्मीद करता हूं कि इतना काम तेज़ी से जारी है कि जब ये बन जाएंगे तो मैं आपको ज़रूर शेयर करूंगा कि ये कितने दिन बाद बने हैं और कितने दिन में बने हैं। तो ये देख सकते हैं कि अभी लैंड क्लियर होती जा रही है, रोड नहीं बने, लेकिन माशाल्लाह सोसाइटी उनको प्लॉट देती जा रही है कि आप प्लॉट की कंस्ट्रक्शन करें। इंशाल्लाह रोड को आपको जल्द ही हम बना के आपको क्लियर कर देंगे। तो इसमें अभी थोड़ा बहुत काम रहता है तो इंशाल्लाह वो भी कंप्लीट हो जाएगा। इसके अलावा अगर हम कंडीशनल अनकंडीशन जिन लोगों ने इन्वेस्टरों ने वेट करना है तो इंशाल्लाह उसके बारे में भी नेक्स्ट मैं ज़रूर आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूँ कोई भी इन्फॉर्मेशन। और अपोजिट के जो प्लॉट्स हैं ये जे ब्लॉक के हैं, इसमें अगर आपको कोई अपॉर्चुनिटी चाहिए तो ये जे ब्लॉक के पोजीशन प्लॉट हैं। यहाँ पे घर बनाएं ना बनाएं वो आपकी मर्ज़ी है। इसमें 5 मरला 10 मरला हमारे पास प्लॉट हैं। तो अगर यहाँ से आप ओवरसीज़ से और जे में मूव होना चाह रहे हैं तो आप हमारे साथ रब्ता कर सकते हैं। मैं अपना नंबर डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। वीडियो लंबी हो गई है तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिएगा, अल्लाह हाफ़िज़।